हेलो एवरीवन, माय सेल्फ डॉक्टर राहुल प्रताप सिंह। आज मैं आपको अकॉर्डिंग टू मॉडर्न साइंस बताऊंगा कि कफ यानी खांसी को मैनेज कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले मैं आपको बताऊंगा पहले क्या करते हैं। पहले हम अवॉइड करेंगे कॉज ऑफ एलर्जी लाइक डस्ट, स्मोक, पॉलन, पेट्स एंड मॉस्किटो रिपेलेंट। सेकंड वन है हम चूज करेंगे एप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक का। थर्ड हम क्या करेंगे, इनहेलेंट स्टेरॉइड का यूज करेंगे इन्फ्लेमेशन को दूर करने के लिए। चौथा है हम एक्सपेक्टोरेंट और ब्रांकोडायलेटर का भी यूज कर सकते हैं ब्रांकोस्पाज्म को दूर करने के लिए। और पांचवा है कि हम गुड सिस्टमिक हाइड्रेशन, स्टीम इनहेलेशन, कफ ट्रेनिंग, पास्चुरल ड्रेनेज एंड रेस्पिरेटरी फिजियोथेरेपी, ये सब क्या है, ये कफ के मैनेजमेंट है। इन तरीकों से हम कफ को क्योर कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदिक साइंस। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।